बसमानी इंसानी जहन मैदे की तरह है जिस तरह हमारा मैदा खाने को हज़म करते वक्त बदन के मुताबिक तैयार करता है ताकि बदन उसे आसानी से हाजम कर सके और वो खाना बदन का जोज़ बन सके इसी तरह हमारे जहन में पहले से मौजूद अतलात नए अतलात को हज़म करते हैं उसकी प्रोसेस करते हैं आज की वीडियो में हम इस बारे में बात करेंगे दोस्तों अगर जहन में आने वाले नए इतरात दलील के साथ हों तो उसे प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं रहती इसलिए कि दलील वाली बात जहन के लिए पहले से काबिल हज़म होती है जैसे कि मैं अगर कहूँ कि इस वक्त दिन है और सूरज भी नज़र आ रहा हो तो आपका जहन उसे बसानी कबूल कर लेता है गौर व फिक्र और सोचने की जरूरत नहीं होती लेकिन बगैर दलील वाली बात के लिए प्रोसेस और सोच और फिक्र की जरूरत होती है उसे अपने जहन से एडजस्टमेंट करने के लिए जहन पहले से मौजूद मालूम का सहारा लेता है जिस तरह अगर मैं ये कहूँ कि फ़लानी चोर है तो आप अपने जहन में मौजूद मवाद मौझ। और डेटा को खंगालेंगे और उस शख्स के बारे में जो भी बातें उससे कबल आपके जहन में होंगी मसला उसने पहले से चोरी की हो या वो चोर मशहूर हो तो आप आसानी से मेरी बात की तस्दीक करेंगे लेकिन अगर वो एक शरीफ इंसान हो तो आप आसानी से उसे कबूल नहीं करेंगे अब अगर जहन में उस शख्स के बारे में पहले से मालूम न हो, तो बैरूनी दुनिया यानी जहन की दुनिया से बाहर दलाल ढूँढेंगे जैसा कि मसलन सभी कह रहे हैं कि हाँ वो तो चोर है तो अब चूंकि सब कह रहे हैं कि फ़लानी चोर है तो अब जहन उसे बासानी कबूल कर लेता है और यूँ जहन के हार्ड और हाफजे में ये बात चली जाती है कि फ़लानी चोर है अजीब बात यह है कि हमारे जहन के अक्सर इंफॉर्मेशनस और मालूम इलमी दलाइल के बग़ैर होते हैं बस जो आम पर लोग कहते हैं हम उसी को दलील समझ लेते हैं लेकिन क्या लोगों की बातें दलील हो सकती है इसके लिए अलग वीडियो बनाने की ज़रूरत होगी इस वक्त हम सिर्फ़ मारिफत किस तरीके से हासिल होती है इस बारे में बात करेंगे इसमें शक नहीं कि बचपने से हम अपने जहन में मालूम इकट्ठी अक, करते आए हैं कुछ मालूम ऐसी होती हैं जो यकीनी होते हैं कुछ वहम और गुमान होते हैं और कुछ शकुक व शुभात होते हैं जहन में मौजूद ये इंफॉर्मेशन और मालूम हमेशा नए मालूम और मतालब को जो बग़ैर दलील के होते हैं उनको हज़म करने का सबब बनती है अगर इस नए मतलब के बारे में पहले से शकुक व शुभात हो तो इस मतलब को भी हम शक व शुभे की निगाह से देखेंगे और अगर उसके बारे में पहले से यकीन हो तो बसानी हम उस बात पर यकीन करेंगे हर नई बात पर यकीन करना इस बात पर डिपेंड करता है कि उसके बारे में पहले से आपकी सोच क्या थी आपका नजरिया क्या था इसीलिए दीनी रवायात में शकूक व शुभहात को खत्म करने पर ज्यादा जोर दिया गया है और इसकी मजम्मत की गई है क्योंकि यही शक बात इंसान को यकीनी दलाइल मानने से रोकते हैं दोस्तों जिस तरह शहद की मक्खी फूलों से रस चूसती है लेकिन शहद तब बनता है जब शहद की मक्खी उसे अपने मैदे में मौजूद एंजाइम्स के ज़रिए से हल करती है बगैर हाजम किए वो सिर्फ नेक्टर और फूलों का रस होता है शहद तभी बनता है जब शहद की मक्खी के पेट में कुछ प्रोसेस के साथ हजम हो जाए तब जाकर शहद तैयार होता है फिर शहद की मक्खी मैदे में तैयार शुदा शहद को मुंह से वापस निकाल कर छते में महफूज करती है इंसानी जहन की खसूसियत भी इसी तरह है बैरूनी डेटा और मालूम आपके जहनी नुक़ः नज़र से मिलकर तैयार होती है उसके बाद आप उसे अपने नुक़ नज़र यानी पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक महफूज करते हैं इसकी सादा मिसाल यूँ देना चाहता हूँ कि अगर किसी क्लास या ग्रुह में मौजूद अफराद को एक सफ़े के बराबर लिख कर कुछ दिया जाए और सबसे कहा जाए कि आप इसे अपने अल्फाज में बयान करें तो आप देखेंगे कि हर कोई इस उसे अपने नुक़ः नज़र से बयान करने की कोशिश करेगा एक बीमारी के लिए आप कई डॉक्टर के पास जाते हैं हर कोई मुख्तलिफ़ नुस्खा आपको लिख कर देता है बीमारी एक लेकिन नुस्खे अलग अलग अगर कोई हादसा या वाक़ होता है तो वहाँ मौजूद हर कोई उस हादसे और वाक की अलग अलग तफसीर करता नजर आता है कोई उसको जालिम समझता है कोई उसे मजलूम समझता है इसी तरह तारीखी लिहाज से बाज शख्सियात ऐसे हैं जिन्हें मुसलमानों के बाद गुरु जालिम समझते हैं और बाद उसे नहीं समझते उसकी वजह सिर्फ यह है कि आप किस नुक़ः नज़र से उसे देखते हैं अगर आप उसे अच्छा इंसान समझते हैं तो चाहे मुकाबले में कोई दलील भी लाया जाए तो आप आसानी से मानने को तैयार नहीं होंगे आप खुद से कहेंगे कि शायद किताबों में गलती हुई है कहीं रावी ने कोई गलत बयानी ना की हो हज़ार किस्म की तावील करेंगे क्यों इसलिए कि पहले से आपने उस शख्स के बारे में एक नज़रिया बना रखा है अब उसे बदलना कोई आसान काम नहीं है लेकिन जब उसी शख्स के बारे में जब कोई उसकी अच्छाई बयान करे तो आप फौरन मान जाते हैं क्योंकि जहन में पहले से ही उस शख्सियत के बारे में मुस्बत नजरियात मौजूद थे याद रखें दुनिया के अक्सर मीडिया और चैनल की कोशिश यही होती है कि आपके पॉइंट ऑफ व्यू को तब्दील करें क्योंकि जब पॉइंट ऑफ व्यू बदल जाए तो इंसान की सोच और फिक्र यहाँ तक कि उसकी ज़िंदगी का अंदाज भी बदल जाता है और किसी के नुक़ नज़र को बदलने के लिए लाजमी नहीं है कि आप दलील लाएं, बस किसी तरीके से उसे मुतमिन कर लें वो शख्स खुद बखुद आपकी बात मानने पर राजी होगा इसकी बेहतरीन मिसाल हज़रत आदम सलाम की है जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम से फरमाया कि ला तकरबा हाथ ही शजरा फतकूना मैं नबीन के उस दरख उस दरख्त के नज़दीक मत जाना वरना जुल्म करने वालों में से हो जाओगे लेकिन देखें शैतान ने किस तरह हजरत आदम व हवा को बहला पिसला के उस ममनुआ शजरा से खाने पर राजी किया शैतान ने कहा कि पता है कि क्यों अल्लाह ताला तुम्हें उस मेवे को खाने से मना कर रहा है इसलिए कि अगर तुम उससे खाओगे तो हमेशा जन्नत की जिंदगी पाओगे या फरिश्ते बन जाओगे बस यही लालच सबब बनी के अल्लाह ताला के हुक्म के मुकाबले में जो एक वाज दलील थी शैतान ने लालच के ज़रिए से हज़रत आदम को धोखा दिया तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि हम हर हक बात को आसानी से कबूल कर लेते हैं कुछ पहले से तैयार शुदा जहनीतें होती हैं जो इंसान को धोखा देती हैं उनही जहनीतों की असलाह ज़रूरी होती है जब जहन की असलाह हो जाए तो अमल खुद ब खुद ठीक हो जाता है अगर जहनी मवाद खराब हो तो आमाल जितने भी अच्छे अंजाम दें उनका फायदा कुछ भी नहीं इन अमल आमाल बिनियाद आमाल की अच्छाई और बुराई दोनों अंदरूनी असलाह पर मुनहसर है एक चोर की निगाह में दुनिया में सब इंसान चोर हैं। एक रिश्वत खोर की जहनीत यह है कि दुनिया में सब हराम खोर और मतलबी है यह जहनीत और सोच उन्हें मजीद हराम कमाने की तरफ ले जाती है जो धोखा देता है उसे मालूम है कि धोखा देना अच्छी बात नहीं लेकिन उसका पॉइंट ऑफ व्यू उसे मुतमिन करता है कि मैं धोखा ना दूं तो कोई और उसे धोखा देगा मैं मिलावट नहीं करूं तो कोई और करेगा मैं उसे नहीं लूटूंगा तो कोई और उसे लूटेगा यही खराब जहनीत इंसान के बुरे आमाल की तोजी करती है अगर मैंने गलती की है तो क्या हुआ सब गलती करते हैं अगर मैंने चोरी की है तो लोग तो बड़े बड़े चोरियाँ करते हैं जाओ पहले उन्हें पकड़ो यही तो जिहाद इंसान को मजीद चोरी और गलतियाँ करने पर उकसाती है तो सवाल यह है कि दुनिया में बाज मुसलमान क्यों धोखे फराड मिलावट और दो भरी काम करते हैं क्या उनका अकीदा क़्यामत और आखरत पर नहीं होता है क्या दीन इस्लाम उन्हें इन कामों से मना नहीं करता है फिर भी वो गलत काम क्यों करते हैं मज़े की बात यह है कि उनमें से बहुत सारे पाँच वक्त नमाज के पाबंद भी होते हैं रोज़े भी रखते हैं हज और उम्र की शादत भी हासिल करते हैं लेकिन फिर क्यों ऐसे काम करते हैं उसकी वजह यही है कि गलत माहौल और तरबियत ने उनके नुत नज़र को बदल दिया होता है वो समझते हैं कि इन हराम कामों के साथ साथ अगर नेक काम करेंगे तो वो तमाम गुनाहों की बख्शिश का जरिया होगा जो नमाजें पढ़ते हैं वो उनके लिए बास निजात बनेंगी हालांकि इस्लाम की असल और असास गुनाहों से दूरी है वरना शैतान ने भी तो इबादतें की थी जबकि एक सज़दा न करने की गलती की थी तो वह हजारों साल की इबादतें वो अल्लाह कीबत वह तोहित वो सारे अजगार कहाँ गए जब अल्लाह ताला ने उसे रज़ीम करार दिया इसके उसके सारे अमाल और इबादतें जाया हो गई तो ऐसा नहीं कि जहन्नम सिर्फ बेनमाजियों के लिए बनाई गई है यही वो अहम नुकता है जिसे मैं बयान करना चाहता हूँ कि जब नुक़ः नज़र में कुछ बागज आ जाते हैं ये बागज़ हकीकत को समझने में और उसे सही तरीके से हजम करने में रिकावट बनते हैं और इंसानी तर्ज फिक्र पर अपना असर छोड़ जाते हैं जैसे तब दौलत या मकाम की लालच जान या माल का खौफ इश्क मोहब्बत जहालत ये वो बाग हैं जो जहन को सही तरह से काम करने से रोक देते हैं अगर किसी इंसान में तसब हो तो ऐसा इंसान हक़ को समझते हुए फिर भी उसे मानने से इनकार कर देता है तारीख़ में अबू जहल और इन जैसे बहुत सारे लोग हमें मिलते हैं जो हक़ को समझ कर, फिर भी उसे मानने से इनकारित थे। तो इसका मतलब यह नहीं कि हक को समझना सख्त या दुशवार होता है बल्कि हक को समझने और उसे हजम करने के मुकाबले में अगर रिकावटें हों तो फिर इंसान के लिए हक को कबूल करना जिहाद से कम नहीं होता है और बातिल ने हमेशा हक के सामने रिकावटें बना कर रखी हैं। इमाम सदकाम जनूद अकलो जहल में अकल के पिचहत्तर सिपाही और जहल के पिचहत्तर सिपाही बयान फरमाते हैं राय हिदायत को पाने के लिए उनका जानना बहुत जरूरी है अकल और जहल के सिपाहियों के नाम को मैं कमेंट में जिक्र करूंगा आप वहां उसे जरूर मुताल करें तो दोस्तों एक बात याद रखें कि जहनी सिस्टम को आप खुद नहीं बना सकते यह तकरीबन नामुमकिन है कि एक इंसान खुद ही अपनी जिंदगी के लिए बगैर किसी बैरूनी दहालत के अपना सिस्टम खुद बनाए उसे बहरहाल बैरूनी मवाद की ज़रूरत पड़ती है जिसकी मदद से वो अपने लिए एक लाए अमल बनाता है और यहीं से आप इंसानी कमज़ोरी को समझ सकते हैं कि उसे अपनी ज़िंदगी को चलाने के लिए जिस जहनी प्रोग्रामिंग की ज़रूरत है वो बगैर बैरूनी मवाद के मुमकिन नहीं इंसान इस दुनिया में जब आता है तो वो जाहल पैदा होता है वक्त गुजरने के साथ साथ उसके वालदान रिश्तेदार दोस्त अहबाब उस्ताद वगैरह उसका जहनी सिस्टम बनाते हैं और वो इंसान उसी जहनी सिस्टम में अपनी सारी जिंदगी गुजारता है शायद आपको अजीब लगे लेकिन इंसानों की अक्सरियत कभी भी इस जहनी सिस्टम से बाहर नहीं निकलते जो हिंदू है वो हिंदू वो हिंदू जिंदगी गुजार कर हिंदू वाली मौत मरता है जो यहूदी है वो यहूदी मरता है जो ईसाई है वो ईसाई ही मरता है कभी भी दूसरों की तरफ से तैयारशुदा सिस्टम को नहीं समझता है उसको परखता ही नहीं है कभी भी उसे चैलेंज नहीं करता है बल्कि उसकी तरफदारी और हिमायत में अपनी जान तक देने को तैयार होता है अब मेरा आपसे ये सवाल है क्या ये तरीक़ेकार सही है हम कैसे अपने जहनी सिस्टम को सही कर सकते हैं तो जवाब में अर्ज है कि उसका तरीका नहाय ही आसान है और वो है ग़ौर फिक्र करना गौर व फिक्र एक ऐसी कुदरत है जो हक और बातिल को एक दूसरे से जुदा करती है जब इंसान सोचे फ़िक्र करे तो इसे हिदायत का रास्ता खुद ब खुद मालूम हो जाता है क़ुरान मजीद में कामयाब इंसान की पहचान यही बताई गई है कि जो ग़ौर फिक्र के बाद मुख्तलि अकवाल और अफकार में से अपने लिए बेहतरीन को इंतखा करें यही कामयाब इंसान है इंसान और हैवान में एक बुनियादी फर्क यह है कि हैवान के जहन में जो कुछ होता है वो पहले से बना होता है उसकी फितरत जैसी होती है वो वैसे ही जिंदगी गुजारता है जबकि इंसान वो वाहिद मखलूक है जो अपनी जहनीत और सोच को बदल सकता है और दलाइल और गौर वफिक के जरिए से अपने अफकार को बेहतर कर सकता है तो जो लोग खुद गौर व फिक्र नहीं करते अक्सर ऐसे लोगों के लिए दूसरे लोग जहरी मटेरियल तैयार करते हैं और वो उसे अपनी जहरी पैदावार समझकर उसी को अंजाम देते हैं और याद रखें कुरान मजीद में जो लोग गौर व फिक्र नहीं करते उन्हें जानवरों से तस्वीर दी गई है जो सिर्फ एक हार्डवेयर की तरह होते हैं जिनकी अपनी कोई जहनी सोच और फिक्र नहीं होती जो सिर्फ ये देखते हैं कि दुनिया में क्या फैशन है कौन सी चीज़ लोगों में मकबूल है बस बग़ैर सोचे समझे उसे अपना लेते हैं सिर्फ इस वजह से कि यही फैशन है और बस इन लोगों को बेवकूफ़ बनाना शैतान के लिए नहायत ही आसान होता है आज दिन से दूरी और दिन को गुजत दौर की दासान हयात समझना उलमा और मुशतदीन की बेहु ये सब वो मतलब हैं जिन्हें लोगों के जहन में गाड़ा गया है और लोग भी अंधाधुंध उनकी पैरवी करते नजर आते हैं अल्लाह ताली हमें अपने फ़िक्र और सोच को सही तरीके से इस्तेमाल करने की तोफ़ी अता फरमाए और राय हक़ पर कामजन रहने की सहादत नसीब करें अगले वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज